अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम अपने फार्म पे जा रहे हैं तो हम निकलने लगे हैं घर से। फातिमा, आप किधर जा रहे हैं? गाँव। क्या करने? एक बार में ना एक बार है इधर देख के बताओ। तो करना एक ना लेकर की काव देनी है। किसको देनी है? मामू तोते को। मामू तोते को देनी है। उधर जा रहे हैं मामू तोते को काव देने। हम अपने फार्म पे पहुंच गए। ये हमारा फार्म है और ये फार्म हमारा माशाल्लाह। ये अंदर जा रहे हैं। ये देखें जी, ये हमारी मुर्गियाँ। मुर्गियाँ हमारी, ये हमारा डॉगी। गब्बर। क्या नाम है इसका? गब्बर। गब्बर नाम रखा है इसका। ये हमारा गब्बर है। ये मुर्गियाँ। ये देखें जी, फार्म हमारा। इधर हमारे जानवर बांधे हुए हैं। आपको अपने जानवर दिखाते हैं सारे। ये देखें जी, ये हमारी भैंस है, इसने अभी ये बच्चा दिया। वो हमारा लोरी बकरा। ये हमारी गायें। ये हमारे जानवर सारे। ये देखें जी, ये सारी ये हमारी भैंसें हैं। ये गाय की सफाई कर रहे हैं। ये माशाल्लाह हमारा फार्म है, हमारा डेरा है।
ये गन्ना लगा हुआ है जी हमारी ज़मीन पे। ये देखिए खूबसूरत नज़ारा। भाई गड्डी सही है।